हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग। अगर आप लोग ने एरोप्लेन में यात्रा की होगी तो ये फैक्ट्स आपको ज़रूर पता होनी चाहिए। हवाई जहाज सिर्फ नीली रंग की सीटें क्यों होती है, क्या ये आपको ये पता है? अगर नहीं तो मैं बताता हूँ। अगर आप चैनल पे नए आए तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। तो बढ़ते हैं अपनी वीडियो की ओर। पर नीला रंग इसलिए होता है क्योंकि नीला रंग चिंता को शांत करने तथा छुटकारा पाने के लिए मददगार साबित होता है। साथ में ही उन लोगों को काफ़ी मदद मिलती है जो एरोफेबिया नामक बीमारी से ग्रस्त होते हैं। इसके अलावा नीले रंग कलर से फ़ायदा ज़रूर होता है। नीले कलर में गंदगी और दाग कम नज़र आते हैं।